Hello friends, my name is Dr. Ajib and you are watching my YouTube channel Medical Nerd. Today we will talk about heart sounds. आज हम बात करेंगे हार्ट साउंड के बारे में। हम जानेंगे कि हार्ट साउंड्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं और इनकी क्वालिटीज़ क्या होती हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों। सो विदाउट एनी डिले लेट्स स्टार्ट द प्ले। सबसे पहले जानेंगे हार्ट साउंड होती क्या है। हार्ट की मैकेनिकल वर्किंग के दौरान या फिर कार्डियक साइकिल जब चलते रहता है उस समय जो हार्ट में साउंड प्रोड्यूस होगी उसे हम हार्ट साउंड के नाम से जानते हैं। ठीक है, ये कितने प्रकार की होती हैं? ये 4 प्रकार की होती हैं, 4 टाइप्स। S1, S2, S3 एंड S4। इसमें S3 और S4 जो है वो इनऑडिबल होती हैं स्टेथोस्कोप से, मतलब स्टेथोस्कोप से सुनाई ही नहीं देगी। मुख्य तौर पे हम इनको विशेष परिस्थितियों में अन्य सहायक इंस्ट्रूमेंट की मदद से सुन सकते हैं, लेकिन जो मेन है वो है S1 और S2 हार्ट साउंड्स, जिन्हें हम लब डब के नाम से भी जानते हैं। इनको हम स्टेथोस्कोप के माध्यम से सुन सकते हैं। आइए जानते हैं लब साउंड के बारे में, जो हमें कब सुनाई देती है। ये हमें सुनाई देती है एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिक्यूलर सिस्टली। तो वेंट्रिक्यूलर सिस्टली की बिगिनिंग में जब वेंट्रिकल्स क्या करते हैं, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उस दौरान क्या होता है कि प्रेशर चेंजेस होती हैं हार्ट में। ये देखो मैंने ये वेंट्रिकल्स बताए हैं, ये लेफ्ट साइड का है और ये राइट साइड का है। तो क्या होगा, वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ का प्रेशर बढ़ जाएगा। ये कितना बढ़ जाएगा? ये एट्रिया के प्रेशर से ज़्यादा बढ़ जाएगा। उसकी वजह से क्या होगा, एवी वॉल्व, एवी वॉल्व मतलब एट्रिया और वेंट्रिकल्स के बीच के वॉल्व जो हैं वो क्लोज हो जाएंगे ड्यू टू द प्रेशर चेंज। ठीक है, यहाँ पे प्रेशर बढ़ गया। ठीक है, तो ये फर्स्ट हार्ट साउंड हमें सुनाई देगी एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिक्यूलर सिस्टली। दोस्तों, किसी भी हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करने के पीछे मुख्य रूप से 3 कारण होते हैं। एक होता है वेल्वुलर, दूसरा होता है मस्कुलर और तीसरा होता है वेस्कुलर। तो जानते हैं वेल्वुलर कंपोनेंट के बारे में और कारण के बारे में। ठीक है, तो वेल्वुलर कंपोनेंट मैंने जैसा कि आपको बता दिया कि क्लोजर ऑफ एवी वोल्व जब होता है तो हमें लब साउंड सुनाई देती है। क्यों सुनाई देती है? क्योंकि वेंट्रिक्यूलर कॉन्ट्रैक्शन होती है, प्रेशर चेंज होता है और ये वोल्व जो है वो बंद हो जाता है। तो मस्कुलर कंपोनेंट हुआ लब साउंड में वेंट्रिक्यूलर कॉन्ट्रैक्शन। अब थर्ड जो है वेस्कुलर कंपोनेंट, उसमें क्या हुआ, इजेक्शन ऑफ ब्लड इन बिग वेसल्स। ठीक है, तो इजेक्शन ऑफ ब्लड इन बिग वेसल्स, हाउ इट कॉन्स्टिट्यूट द थर्ड कंपोनेंट, ये मैं आपको बताता हूँ कि कैसे होता है। दोस्तों, जब वेंट्रिक्यूलर सिस्टली होती है उस दौरान हमने फेज पढ़े होंगे, मैक्सिमम इजेक्शन फेज एंड रिड्यूस्ड इजेक्शन फेज। तो उस टाइम में क्या होता है कि ब्लड जो है दैट गॉट पंप्ड आउट ऑफ द वेंट्रिकल्स। तो वेंट्रिकल्स जो है वो पूरी ताकत से ब्लड को जो है ब्लड को बिग वेसल्स में धकेलते हैं, मतलब इजेक्शन होती है उसकी वजह से। तो उसमें भी थोड़ी साउंड प्रोड्यूस हो जाती है, लेकिन ये साउंड जो है वो क्या होता है, लब साउंड के साथ जो है वो मर्ज हो जाती है। ठीक है, सेकंड वन इज द डब साउंड। अब डब साउंड में क्या है, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिक्यूलर डायस्टली। तो ये साउंड तो हमें क्लियर हो गया कि जब वेंट्रिक्यूलर डायस्टली होगी उस दौरान ही हमें सुनाई होगी। ठीक है, तो मैंने आपको बताया था कि एक प्रोटो डायस्टोल फेज होता है। ठीक है, तो जैसे ही क्या होता है कि रिलैक्सेशन जो है वेंट्रिकल की स्टार्ट होती है, तो यहाँ पे भी प्रेशर जो है वो चेंज होता है। प्रेशर कैसे चेंज होता है, रिलैक्सेशन में प्रेशर कम हो जाता है। ये प्रेशर किससे कंपेयर करेंगे, अब हम इस प्रेशर को कंपेयर करेंगे ये जो बिग वेसल्स हैं, कौन से, अयोटा, और दूसरी साइड में क्या है, पल्मोनरी आर्टरी। तो ठीक है, इन बिग वेसल्स में क्या होगा, प्रेशर ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू द प्रेशर इनसाइड द वेंट्रिकल्स। तो क्या होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ ब्लड आने की कोशिश करेगा, लेकिन सेमिल्यूनर वोल्व है इनके बीच में तो वो बंद हो जाएंगे, और वो बंद हो जाएंगे तो हमें सेकंड हार्ट साउंड S2 वो सुनाई होती है। ठीक है, तो इसमें मस्कुलर कंपोनेंट क्या हुआ, वेंट्रिक्यूलर रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन से क्या होगा कि प्रेशर चेंज होगी और सेमिल्यूनर वॉल्व जो है वो बंद हो जाएंगे। अब जानते हैं इसके थर्ड कंपोनेंट के बारे में। थर्ड कंपोनेंट में क्या है,
कि ब्लड जो है वो बिग वेसल से वेंट्रिकल्स की तरफ आने की कोशिश करता है। इट ट्राई टू रीगर्जिटेट फ्रॉम द बिग वेसल्स, ठीक है। तो ये रीगर्जिटेट होने की कोशिश करता है पीछे की तरफ, वेंट्रिकल्स की तरफ, लेकिन यह ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि सेमिल्यूनर वोल्व जो है वो बंद हो जाते हैं। लेकिन उसकी वाइब्रेशन से कुछ साउंड जनरेट होती है जो कि फिर से वो कहाँ मर्ज हो जाती है, वो डब साउंड में मर्ज हो जाती है, ठीक है। तो ये वेस्कुलर कंपोनेंट हमारे पास हो गया, ठीक है। अब जानते हैं द पेक्यूलियरिटीज ऑफ दीज साउंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये एरो जो बताया है जो हॉरिजॉन्टल है वो इंटेंसिटी को बता रहा है। तो इसमें क्या है कि इस साउंड की इंटेंसिटी हाई है और पिच जो है इसकी लो है, ठीक है। पिच को मैंने यहाँ पे वर्टिकल बताया है, यहाँ पे डब साउंड में पिच जो है वो हमारी हाई है और इंटेंसिटी जो लो है। मतलब ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, इसकी इंटेंसिटी हाई है और इसकी इंटेंसिटी लो है, इसकी पिच लो है तो इसकी पिच हाई है। होपफुली आपको समझ आया होगा। सेकंड इज द ड्यूरेशन मोर, इसकी जो ड्यूरेशन है लब साउंड की एज कंपेयर टू द डब साउंड ये ज़्यादा है और डब साउंड की ड्यूरेशन जो है वो कम होती है। इट इज़ बेस्ट हर्ड विद डायफ्राम, ठीक है। ये डायफ्राम जो पार्ट होता है स्टेथोस्कोप का उससे अच्छे से सुनाई देती है, और ये वाली साउंड जो है वो स्टेथोस्कोप का जो बेल पार्ट है उससे अच्छे से सुनाई देती है, ठीक है। इट इज़ बेस्ट हर्ड एट द अपेक्स। अब मैं आपको बताऊं कि हार्ट का अपेक्स हुआ ये, इसकी एनाटॉमिकल पोजीशन कहाँ पे होगी। जो हमारी मिड क्लेविक्युलर लाइन होती है उसको हम ड्रॉ करें तो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे हमें अपेक्स जो है वो मिल जाएगा। तो हमें ये जो साउंड है S1 वो हमें बेस्ट हर्ड होगी अपेक्स पे। डब साउंड कहाँ पे अच्छे से सुनाई देगी, इट इज़ बेस्ट हर्ड एट द बेस। तो बेस जो होता है हार्ट का वो देखिए यहाँ होता है ऊपर जहाँ पे ये बिग वेसल्स होते हैं। तो एनाटॉमिकली हमें ये कहाँ मिल जाएगी, अलोंग द राइट स्टर्नल बॉर्डर हम जाएंगे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस पे, हमें जो ये सेकंड हार्ट साउंड है वो अच्छे से सुनाई देगी। साइड विद द कैरोटिड पल्स, तो ये कैरोटिड पल्स के साथ कोइंसाइड करती है। कैरोटिड पल्स भी हमें नेक में मिल जाएगी एंटीरियर एस्पेक्ट में एंगल ऑफ जो के नीचे। तो जब भी आप किसी पेशेंट में लव साउंड को देखेंगे तो साथ में उसको पाल्पेट करेगा तो क्या मिलेगा कि ये कोइंसाइड करेगी। और जो डब साउंड है दैट कम्स आफ्टर द कैरोटिड पल्स, वो कैरोटिड पल्स के बाद आएगी। ये तो आपने जाना हार्ट साउंड्स के बारे में। अगर डिटेल्स में कार्डियक साइकिल के बारे में आप जानना चाहते हैं तो मेरे प्रीवियस जो 2 लेक्चर मैंने अपलोड किए हैं उसमें मैंने कार्डियक साइकिल को डिटेल से उसको बताया है, ठीक है। तो आप उसको देख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में मिलते हैं बहुत जल्द। थैंक यू।